ही दिन रह गए हैं सिर्फ अब फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की रिटायरमेंट और नए आर्मी चीफ के आने में। अब चलते हैं ज़रा दूसरी खबरों की तरफ और सबसे पहले आपके सामने एक बहुत ही हैरानकुन खबर रखते हैं। फार्म 47 के वजीर दिफा ख्वाजा मोहम्मद आसिफ को चाइना जाने वाले जहाज से उतार दिया गया है। ये क्या माजरा है ये आपके सामने रखते हैं, लेकिन इसका बैकग्राउंड पहले आपको बता दें कि इस वक्त चाइना में एक बैठक हो रही है आलमी रहनुमाओं की। चाइना ने उन सबको बुला रखा है वहाँ पर। इसका बैकग्राउंड तो ये है कि जो आलमी जंग हुई थी उसमें जो चाइना की खिदमात थी, चाइना की कुर्बानियाँ थीं और ज़ाहिर है दूसरे ममालिक की कुर्बानियाँ भी, उन्हें मिलकर सेलिब्रेट करने या उनकी यादों को ताज़ा करने के लिए चाइना ने पूरी दुनिया से हेड ऑफ स्टेट्स को बुला रखा है। पाकिस्तान की तरफ से भी वफ्द वहाँ पर पहुँचा हुआ है जिसमें फील्ड मार्शल भी हैं और शहबाज शरीफ भी हैं, क्योंकि ये जो बैठक है ये वर्ल्ड वॉर और मतलब के मिलिट्री, मतलब के जंग, मतलब के फ़ौज, असलहा और ज़ाहिर है सफारतकारी, इन चीज़ों से मुतल्लक है। तो इसलिए इसमें वज़ीर दिफा हमारे भी जाना चाहते थे, उनका नाम भी था, वो जा भी रहे थे, लेकिन फिर ऐन मौके पर उनको बीच में से किक आउट कर दिया गया। जी हाँ, और ये वजह वही है जो ख्वाजा आसिफ आजकल टार्जन बने हुए हैं। कभी वो सियालकोट में लोगों से गंदी गालियाँ खा रहे हैं, तो कभी नीम गंदी गालियाँ, चलें गंदी ना कहिए, नीम गालियाँ जो हैं वो हनीफ अब्बासी से असम्बली के फ्लोर पर खा रहे हैं। हनीफ अब्बासी ने कल परसों ही तकरीर में उन्हें कहा कि आप इस्तीफ़ा दें और घर चले जाएं, या आप जो दोनों तरफ खेलने का शौक़ पूरा कर रहे हैं ये मत करें। ये सिलसिला तब से शुरू हुआ है जब से रिपोर्टेडली मुबैना तौर पर या तासर है कि जो वहाँ पर असिस्टेंट कमिश्नर पकड़े हुए हैं सियालकोट में करप्शन के केसेस में, उनके जो रूए रवां थे, उनके जो असल में मास्टर थे वो ख्वाजा आसिफ थे। ये तासर है, ये सोशल मीडिया और मीडिया पर रिपोर्ट होता है। जब से वो अरेस्ट है और अभी तक उनकी ज़मानत नहीं हो पा रही, ख्वाजा आसिफ थिक सूप पे हैं और वो बार बार हमले करते हैं, कभी ब्यूरोक्रेसी पर, कभी दबे छुपे अल्फाजों में सियासी निज़ाम के ऊपर, कभी कहते हैं ये 40 साल का गंद है, कभी कहते हैं फ़लाँ ठेकेदार करप्ट है, कभी कुछ कहते हैं। असल में वो इल्ज़ाम लगाकर सबको ये बताना चाह रहे हैं कि अगर मुझे नुकसान दिया तो मैं सबकी धोती खोल दूंगा बीच बाज़ार में। अब देखते हैं ख्वाजा आसिफ का ये ब्लफ काम आता है या उनके साथ वही होता है जो सियालकोट के एक उन्हीं के वोटर ने उनको गाली गलोच करके दिया है। ये अगले आने वाले दिनों में पता चल जाएगा। इस वक्त जो एक्सक्लूसिव स्टोरी हमने आपके सामने रखी है, एक्सक्लूसिव इसको उस तरह से हम नहीं कह सकते अब, क्योंकि जाहिर है ये दौरा शुरू हो चुका है। ये दौरा इस वक्त इसका एक पहलू तो ये कि सभी को पता है कि ख्वाजा आसिफ नहीं गए, लेकिन ये वाला जो पोर्शन है कि ये जा रहे थे, इनको बताया गया कि आप नहीं जाएंगे चाइना, चंद दिन पहले जाने से सिर्फ इन्हें उस दौरे की या वो जो भी इंतज़ामात थे उसमें से किक आउट किया गया, जिसके बाद से ख्वाजा आसिफ सख्त परेशान है और डबल डाउन उसके ऊपर हनीफ अब्बासी ने जो तकरीर करके उन्हें रिज़ाइन करने का कह दिया है। इसी खबर के पैराए में अगर देखें तो नुसरत जावेद साहब की भी नई जो स्टेटमेंट है वो कहते हैं कि जिसे खुडे लाइन लगाना हो उसे वज़ीर दिफा बना दिया जाता है। ख्वाजा आसिफ की अब इज़्ज़त इसी में है कि वज़ारत दिफा से इस्तीफ़ा दें और बस घर चले जाएं। हाँ, ये कह सकते हैं ज़्यादा से ज़्यादा कि मैं जब वफ़ात पा जाऊँ तो मुझे मुस्लिम लीग नून के कफन में दफनाया जाए, इस तरह की वसीयत करके यहाँ से वो किनारा कशी करें और वज़ारत से चले जाएं। मतलब कि उनका बेइज्जती प्रोग्राम जो है वो शुरू हुआ चाहता है और अब वो वापस होने का नाम नहीं लेता। लेकिन इससे आगे ज़रा गौर करें, अब तो ख्वाजा आसिफ को कल भी मैंने कहा था अपने पंजाबी विलाग में कि मंदिर का घंटा बना रखा है, जिसका दिल करता है आते जाते बजा जाता है। सो मच सो गौर करें कि जेदा जी जावेद चौधरी साहब ने भी ख्वाजा आसिफ साहब की जई तई फेर दी है। उन्होंने भी नीम गंदी, चले गंदी ना कहिए या गालियाँ ना कहिए, लेकिन तकरीबन उससे मिलता जुलता ही म्यूज़िक उन्होंने भी ख्वाजा आसिफ के लिए बजाया है। वो कहते हैं कि ख्वाजा आसिफ 2018 में भी हारे हुए थे। जनरल बाजवा ने ख्वाजा आसिफ के मुंह पर कहा था कि उन्होंने इलेक्शन 2018 की रात मुझे फ़ोन किया था, मैंने कहा आप बिल्कुल फ़िक्र ना करें ख्वाजा साहब, आप जीते हुए हैं। ख्वाजा आसिफ दिल पर हाथ रखकर 2000 बताएं कि 2024 में वो जीते थे, वो तब भी हारे हुए थे, ये जावेद चौधरी कह रहे हैं। तो सबको पता है कि वो बार बार हारे हुए थे और फिर भी उनको किसने जिताया। नून लीग के लोग जब इस तरह की बातें करते हैं तो इन्हें शर्म आनी चाहिए। अब जेदा जी भी शर्म दिला रहे हैं ख्वाजा मोहम्मद आसिफ को। इससे अंदाज़ा लगाइए कि ख्वाजा आसिफ के मार्केट में शेयर्स कितने गिर गए हैं कि अब जूतम बाज़ार उनकी जो है वो उनकी पार्टी के अंदर से भी हो रही है, उनके वोटर से भी हो रही है और सहाफ़त में नुसरत जावेद साहब से भी हो रही है और सो मच सो कि जेदा जी भी कर रहे हैं। तो उससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इस टाइम कितनी मार्केट वॉलेटाइल है जनाब ख्वाजा मोहम्मद आसिफ साहब के लिए। और लेकिन उन्होंने जो बोया है वही मेरा ख्याल वो काटने जा रहे हैं, कुछ नया काम इसमें नहीं है। अगली जो एक्सक्लूसिव स्टोरी आपके सामने रखते हैं,
आदाद शुमार सीधे किए गए हैं और अब इसके ऊपर रिपोर्ट होने वाला है कि जो एयरफोर्स का जहाज़ लेकर गए थे मरियम नवाज़, उनकी बेटियां, उनकी बेटियों की सहेलियां, उनके नवासियां, उनकी बेटियों का ससुराल और चीफ सेक्रेटरी, उनके रिश्तेदार, बाकी तमाम अल्लम गल्लम जितना भी इकट्ठा था, वो जो एक इन्होंने ट्रिप किया, अब ये पता चल रहा है कि सिर्फ जहाज़ का, ये आपने गौर से समझना, इसमें होटल शामिल नहीं है, बाकी कुछ शामिल नहीं, सिर्फ जहाज़ का जो खर्चा है वो कहा जा रहा है कि तकरीबन $14,000 फी पर्सन जो है वो सिर्फ जहाज़ का खर्चा आ रहा है। जिस जहाज़ को ये वहाँ पर लेके गए, पार्क रखा, ये एयरफोर्स का जहाज़ था, वहाँ पर उसे पार्क रखा, वो जो तमाम अखराजात इस पूरे दौरे में, आपको पता है कि जाते हुए थाईलैंड में भी रुके, उसके बाद जापान में, उसके बाद वापसी पर जो हांगकांग में, ये जो तमाम दौरा किया गया, इसके अंदर जो जहाज़ का खर्चा आया, क्योंकि चार्टर्ड फ्लाइट थी, उस पर तकरीबन फ़ी पैसेंजर के हिसाब से जितने लोग ये लेके गए हैं डिवाइड करें तो $14,000 जो हैं वो सामने आते हैं। तकरीबन 40 लाख रुपया आप ये कह सकते हैं तकरीबन रफली एक शख्स का जो है वो बनता है। अब देखना ये होगा कि मरियम साहबा ने जो अपने नवासे, नवासियाँ, रिश्तेदार, बेटियां, बेटियों की सहेलियां, आगे से उनके ससुराल के लोग, ये सब जो भर के मरियम साहबा लेके गई थी, क्या वो फ़ी पर्सन अब 40 लाख की टिकट उन्होंने पे की है और क्या वो पाकिस्तान एयरफोर्स को सारा पैसा पे किया है कि नहीं? हमने आपको वो एक्सक्लूसिव लेटर ऑलरेडी अपने एक व्लॉग में दिखा रखा है, हमारे पास डॉक्यूमेंटेशन है कि इसमें इन्होंने वादा किया था कि इसके पैसे जो हैं वो पंजाब गवर्नमेंट पे करेगी इस जहाज़ के। ये उस लेटर के अंदर लिखा हुआ है जो हमने आपको दिखाया था। बाद में ये सारे मामले को छुपाने के लिए झूठ बोलते रहे, पहले कि फेडरल गवर्नमेंट पे करेगी, फिर ये झूठ बोलते रहे कि इसमें असल में लोगों ने पल्ले से पैसे पे किए हैं। हसन निसार साहब बहुत ही सीनियर वेटरन जर्नलिस्ट हैं, उन्होंने इस पर बड़ी मज़ेदार बात की कि इन्हें तो झूठ भी सही तरीके से बोलना नहीं आता, उसमें भी कोई तमीज़ नहीं है। क्या एयरफोर्स जहाज़ की टिकटें बेचती है? वो कब से टिकटें बेचना शुरू हो गए? तो बहरहाल बुरी तरह से फंसे, ये भी एक केस ही बनेगा आने वाले टाइम में। वो अलग बात है कि हमारे जर्नल्स जिसके साथ हों वो भले आधा मुल्क लूट के खा जाए, उस पर फिर क्या केस बनना है, लेकिन सब कुछ डॉक्यूमेंट हो रहा है और आवाम के सामने है जो कुछ भी इस वक्त चल रहा है। अच्छा जी, अगली खबर आपके सामने इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रखते हैं, जहां पर आज वर्ल्ड रिकॉर्ड कायम हुआ है। फुल कोर्ट का इजलास हुआ और मकसद उस फुल कोर्ट के इजलास का जो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एस्टेब्लिशमेंट बिल, मतलब कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट को कैसे चलाना है, जो डोगर साहब जो 15वें नंबर के जज थे इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चीफ जस्टिस लगाए गए, लाहौर हाई कोर्ट से ला के वहाँ पर वो 15वें नंबर के जज थे सीनियरिटी में, उनको अब एम्पावर करना है और इस तरह के रूल्स चेंज करने हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट में कि वो जिसको चाहें बेंच में शामिल करें, जिसको चाहें ना करें। तो ये कार्रवाई करने के लिए फुल कोर्ट का इजलास बुलाया गया। बताया जा रहा है कि सिर्फ 6 मिनट इजलास चला, सिर्फ 6 मिनट चला। इजलास से पहले जो जस्टिस बाबर सत्तार हैं, उन्होंने एक तगड़ा खत लिखा था जस्टिस डोगर को और कहा था कि आपने अदलिया की तौकीर तबाह कर दी है, बादशाह सलामत बन के आप इस्लामाबाद हाई कोर्ट को चलाना चाहते हैं, कोई रूल्स रेगुलेशंस, कोई अखलाकियात आपको याद नहीं है। इसके साथ साथ जस्टिस एजाज इसहाक, उन्होंने भी एक ख़त लिखा इस इजलास के शुरू होने से पहले। उनका ख़त भी बहुत तफसीली है, वो भी यही कहते हैं कि आपने अदलिया की जो तौकीर है उसको तबाह कर दिया है। दोनों जजेस ने एक किस्म का एक्सपोज किया है डोगर साहब को, लेकिन डोगर साहब क्यों एक्सपोज होंगे, उनको इससे क्या लेना देना, वो तो अपना काम करने आए हैं जो साहब बहादुर ने उन्हें कहा। इसलिए 6 मिनट इजलास हुआ, उसमें वोटिंग हुई और जो नए जजेस लाए हुए एक मेरा ख्याल अरबाब ताहिर साहब हैं जो पुराने जजेस में पहले पुराने जजेस के साथ खड़े थे, फिर मेरा ख्याल उनके घर के लोग अगवा हुए थे, बताया गया था, करंट वारंट लगाया गया था। उसके बाद वो डोगर साहब वाले ग्रुप में चले गए जो नए जजेस बाकी सारे हैं, तो 6 इधर हो गए और 5 जजेस बाकी सारे उधर हो गए दूसरी तरफ, और एक जज उनमें से आपको पता है मियाँ गुल हसन औरंगज़ेब, उनको ये ऊपर ले गए सुप्रीम कोर्ट में। तो इस सूरत हाल में ये जो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर का जो भी इन्होंने मसवदा पास करवाना था वो 6 मिनट के अंदर पास करवाया गया। और मीडिया में लोग रिपोर्ट कर रहे हैं कि जब पूछा गया कि इस मसवदे के अंदर क्या है, इसके अंदर क्या डिफरेंट इसके सेक्शंस हैं, इसके अंदर क्या चीज़ें कवर हैं, तो इवन जस्टिस अरबाब ताहिर भी ना बता सके, मतलब जो वोट कर रहे थे उसके हक़ में उनको भी नहीं पता था कि ये बिल असल में है क्या, या मतलब ये जो चेंजेस कर रहे हैं वो नया जो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर इम्प्लीमेंट करने जा रहे हैं उसके अंदर असल में कौन सी चीज़ें हैं। तो ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट के ऊपर भी आज आप कहें कि एक अमली तौर पर पूरे का पूरा कंट्रोल जो है वो फील्ड मार्शल ने किया है और उनके लगाए हुए जो पॉकेट जजेस हैं उन्होंने आज पूरे का पूरा किरदार जो है वो वहाँ पर किया है। अच्छा जी, आगे बड़ी ही इंटरेस्टिंग स्टोरी है जो आपके सामने रखनी है और वो है मोहम्मद हनीफ। बहुत ही वेटरन जर्नलिस्ट हैं, बहुत ही
सीनियर जर्नलिस्ट हैं, पूरी दुनिया उन्हें बड़ी कदर की निगाह से देखती है, बहुत ही अच्छा उम्दा लिखते हैं मोहम्मद हनीफ साहब। और उन्होंने एक मेरे ख्याल पहली दफ़ा शायद टाइम में लिखा है, या हो सकता पहले भी लिखा हो, मेरी नज़र से ना गुजरा हो, लेकिन उन्होंने टाइम मैगज़ीन में जरीदे में अपना एक आर्टिकल शाया किया है जिसमें पाकिस्तान और अमेरिका का जो लव अफेयर है इस वक्त, और स्पेशली फील्ड मार्शल आसिम मुनीर और सदर ट्रंप का, उसका अयादा किया है। बहुत ही इंटरेस्टिंग। मैं कोशिश करूंगा कि इसका लिंक आपको अपने व्हाट्सएप चैनल पर भी भेज दूं। अगर आपने अभी तक हमारे व्हाट्सएप चैनल को नहीं ज्वाइन किया तो मैं दोबारा दावत दूंगा, उसको ज़रूर ज्वाइन कीजिएगा। इस वीलॉग के आखिर पर डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक होगा, कोशिश करेंगे कमेंट्स में भी उसका लिंक हम डाल दें। और उसके साथ साथ ये ज़हन में रखिएगा कि वहाँ पर हम आपको ऐसा मटेरियल भेजते रहते हैं, तो मैं उसका लिंक ज़रूर इस आर्टिकल का वहाँ भेज दूंगा आपको। लेकिन इस आर्टिकल में बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज़ें उन्होंने कवर की हैं। बेसिकली उन्होंने यही कहा है कि ये ज़रूरत का सौदा है, और जो हमारे मिलिट्री डिक्टेटर्स हैं, जनरल्स हैं, उन्हें अमेरिका से दोस्ती इसलिए करनी पड़ती है कि उन्होंने पाकिस्तान के अंदर अपना कब्जा बरकरार रखना होता है। अमेरिका उनसे इसलिए दोस्ती करता है कि वन विंडो ऑपरेशन होता है, उन्हें मुश्किलात नहीं होती, वो एक ही बंदे को काबू करते हैं और उन्हें सब कुछ मिलता रहता है। हमारे कुछ दोस्त जो सदारती निज़ाम चाहते हैं उनके लिए भी इसमें सीखने को बहुत कुछ है कि जो हमारे मिलिट्री जनरल्स होते हैं ये किस्म के एक सदर के तौर पर ही एक्ट करते हैं, मीन वन विंडो ऑपरेशन कर रहे होते हैं। तो उसमें अमेरिका के लिए या किसी के लिए भी जो भी ताकतवर होता है उसके लिए ऐसी सूरत हाल के अंदर ऑपरेट करना कितना आसान होता है। वो कहते हैं कि 1959 में मिलिट्री रूलर अयूब खान ने खुद से ही पावर ग्रैब कर ली और अपने आप को ज़ाहिर है फिर उन्होंने फील्ड मार्शल भी बना लिया, उन्होंने माशाल्लाह लगा लिया, और पाकिस्तान में ये बेचा कि मेरी बहुत ही करीबी दोस्ती है यूएस प्रेसिडेंट लिंडन जॉनसन के साथ, इसलिए मैं जब तक पाकिस्तान के ऊपर बैठा हूँ पाकिस्तान के लिए बेहतरी होगी। उन्होंने कहा लेकिन ये दोस्ती शुरू में तो बहुत प्यारी चली। अयूब खान जो है वो वीडियोज़ में देखे जा सकते हैं कि वो लिंडन जॉनसन की गाल के ऊपर थपकी दे रहे हैं, और इसी तरह लिंडन जॉनसन भी उनके सदके वारी जा रहे हैं। लेकिन फिर इन्हीं जो अयूब खान साहब थे, इन्होंने एक किताब लिखी जिस किताब में जो पर्पज़ था वो यही था कि हाँ मैं दोस्ती चाहता हूँ, ग़ुलामी नहीं चाहता। मतलब ये था कि अमेरिका ग़ुलामी मांग रहा था या अमेरिका ने ग़ुलामों की तौर पर ट्रीट करने की कोशिश की, जो मुझे काबिल कबूल नहीं था। लेकिन ये तब किताबें लिखते हैं जब काम ये पूरा कर चुके होते हैं। अक्सर लोगों को अक्ल जो है वो रिटायरमेंट के बाद आती है, जब ये ऑन जॉब होते हैं तो उन्हीं जो जुल्म हो रहे होते हैं उनके अंदर पूरे के पूरे शामिल होते हैं। तो बहरहाल मोहम्मद हनीफ साहब ने वहाँ से ये लिखना शुरू किया है, और उसके बाद उन्होंने आगे तक हर डिक्टेटर का किस्सा लिखा है, और उन्होंने कहा कि किस तरीके से जो 1980 में ज़िया उल हक ने भी अमेरिका की खुशनुदी ली। वजह क्या थी कि अमेरिका को जो कोल्ड वॉर थी उसके अंदर पाकिस्तान एक हाइड गन के तौर पर चाहिए था। फिर प्रेसिडेंट मुशर्रफ की बारी आई। प्रेसिडेंट मुशर्रफ को भी अमेरिका की अप्रूवल की ज़रूरत थी क्योंकि उन्होंने भी एक इलेक्टेड गवर्नमेंट को चलता किया था, और ऐन उस वक्त अमेरिका को भी 9/11 के बाद पाकिस्तान की ज़रूरत थी, पाकिस्तानी अड्डों की ज़रूरत थी। मोहम्मद हनीफ बहुत डिटेल्ड खुलासा इसके अंदर करते हैं इस आर्टिकल के अंदर कि किस तरीके से सदर मुशर्रफ ने मासूम इनोसेंट पाकिस्तानियों को पकड़ के अमेरिका के हाथ दहशतगर्द करके भेजते रहे, और यहाँ तक कि जो तालिबान के सफ़ीर थे, तालिबान के बहुत सारे लीडर्स थे, उनको भी पकड़ के, अफ़गान तालिबान की बात हो रही है, उनको भी पकड़ के अमेरिका के हवाले किया अपनी लॉयल्टी शो करने में। उसके बाद फिर जब उनका डिपार्चर हुआ तो वो फिर अमेरिका के ख़िलाफ़ बातें करते थे, उन्हें लगता था कि अमेरिका ने उन्हें धोखा दे दिया है। तो ये हर डिक्टेटर के साथ होता है। ये लव अफेयर शुरू बहुत प्यार से होता है, इसका इख्तिताम बहुत बुरा होता है। अभी भी मोहम्मद हनीफ ने कहा है कि ये जो फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का लव अफेयर शुरू हुआ है, और इसके बाद अमेरिका ने एकदम से कहा है कि पाकिस्तान के अंदर बहुत बड़े ऑयल के ज़खायर जो हैं वो मिल गए हैं। तो फील्ड मार्शल अपना मोहम्मद हनीफ कहते हैं कि पहली दफ़ा है शायद कि पाकिस्तानी कौम जो है अब उनको भी समझ आ गई है, वो इस अमेरिका और हमारे जनरल्स का जो लव अफेयर है इसके अब मज़ीद मतमनी नहीं है, बेवकूफ़ बनने को तैयार नहीं है। इसलिए जब इस दफ़ा पाकिस्तान में वसी पैमाने पर तेल निकलने या तेल की दरियाफ्त की बातें की गई तो पाकिस्तानियों ने बजाय इसे सीरियस लेने की इसका मजाक उड़ाया और इसकी मीम्स बनाई। किसी ने जो है वो खाने वाले तेल का कनस्तर सामने रख के मीम बनाई, तो किसी ने कुछ बनाया। मतलब कि अब लोग इस तमाम ड्रामे को समझ चुके हैं, क्योंकि इतनी बार ये हो चुका है अयूब खान और उसके बाद और उसके बाद और उसके बाद कि अब जब फील्ड मार्शल आसिम मुनीर वही सब कुछ कर रहे हैं तो लोग उसको सुनने को तैयार नहीं हैं। बहुत इंटरेस्टिंग आर्टिकल है, ज़रूर पढ़िएगा, आपको अंदाज़ा होगा कि किस तरीके से हमारे जनरल साहबान जो हैं वो अमेरिका को इस्तेमाल करते हैं
पाकिस्तान के अंदर जुल्म, जबर, बर्बरियत और अपने इदारे के ऊपर काबू रखने के लिए, कब्जा रखने के लिए, और अमेरिका को फिर वो प्रोवाइड करते हैं जो अमेरिका को चाहिए। और अमेरिका क्यों आंखें बंद करता है इनकी तमाम ऐसी हरकतों पर? क्योंकि उन्हें लगता है कि जो उन्हें चाहिए वो रिमोट कंट्रोल से उन्हें मिल रहा है, तो वो क्यों पॉलिटिकल गवर्नमेंट्स को डील करें जो उन्हें वो डिलीवर नहीं कर सकते जो उन्हें चाहिए। आगे चलते हैं जी, आगे ज़रा क्विकली आपको दरियाए चनाब ने जो तबाही मचाई है उसकी 2 एग्जाम्पल्स दिखाऊंगा। बहुत ही दर्दनाक कहानी है। ये ज़रा वीडियो देखिए। मूंजी की फसल थी 250 एकड़। ये ज़िम्मेदार बता रहे हैं कि रात को सोए थे तो करोड़पति थे, उठे हैं तो सब कुछ तबाह हो गया है। इनके बहुत ही महंगे, गालिबन 50 लाख रुपए के, जी हाँ 50 लाख रुपए के सोलर पैनल जो हैं वो इस ज़मीन के ऊपर लगे हुए थे, वो भी सारे पानी में बह गए, बाकी सारा सामान भी बह गया। 250 एकड़ जो ज़मीन है वो बता रहे हैं कि अब वो ज़मीन नहीं रही, बंजर हो गया है, क्योंकि कहीं पर 3 फुट, कहीं पर 4 फुट, कहीं पर 8 फुट जो रेत है वो उस रकबे के ऊपर आ गई है। मतलब अब वो ज़ेरे काश भी नहीं रह सकेगा। उनकी पूरी जो धान की, मूंजी की फसल थी, चावल की फसल, वो पूरी की पूरी जो है वो तबाह हो गई है। ये एक कहानी है। समड़ियाल के गाँव में वो कह रहे हैं कि रात 3 बजे मस्जिद में ऐलान हुआ कि दरियाए चनाब में पानी आ गया है। ऐलान सुनने के बाद जब अपने गांव से डेरे पर जाने के लिए निकले तो गांव से निकलते ही 4 फुट पानी आ चुका था। थोड़ी सी मुसाफत तय की थी कि पानी 8 से 10 फुट तक ऊपर चला गया। उनका डेरा, जहां पर उनकी 50 से ज़्यादा भैंसें बंधी हुई थी, सारा पानी में डूब चुका था। सैलाबी रेले के बाद 16 भैंसों की लाशें उन्हें मिली, बाकी पानी में बह गईं। 60 एकड़ पर चावल काश किया था, वो भी बर्बाद हो चुका। रात को सोए थे तो करोड़पति थे, लेकिन चंद मिनटों में ही कंगाल हो गए। ये माजरा कलां के रहायशी मोहम्मद इब्रार ने बीबीसी को अपनी दुख भरी कहानी सुनाई है। ये 2 जो दास्तानें आपके सामने रखी हैं, इससे अंदाज़ा लगाइए कि किस तरह की डेवस्टेशन हुई है, किस तरह का मामला हुआ। और यहाँ पर ये जहन में रखिएगा कि ये दरियाई चनाब में बहुत बाद में ये सैलाब का मामला हुआ। उससे पहले जो इस जगह पर, उससे पहले नारोवाल में ये सब कुछ हो चुका था और हमारी इंतज़ामिया को पता था, लेकिन लोगों को वक्त पर नहीं बताया गया। बाद में इल्ज़ाम सारे का सारा इंडिया के ऊपर डाल दिया जाता है कि उन्होंने हमें लेट बताया, जिसमें कि हकीकत नहीं है। हमें खुद से पता था, महकमा मौसमियात और सब चीज़ों से, कि सैलाब जो है वो आ रहा है। लेकिन दूसरी तरफ अगर इस वक्त मौजूदा सैलाब की सूरत हाल बताएं तो ये खानेवाल, शोरकोट ये इलाका है। ये देखिए ज़रा वीडियो के ऊपर कि ये पुल है, ब्रिज है, जो अमूमी तौर पर आप जब गुजरते हैं तो आप कई दफ़ा सोचते भी होंगे कि ये दरिया से इतने ऊंचे ऊंचे ब्रिज क्यों बनाए होते हैं, इतनी खाली जगह होती है। तो कई दफ़ा आप सवाल भी पूछते हैं कि ये थोड़ा नीचे बना लेते, इतना ऊंचा बनाने की ज़रूरत क्यों है, पानी तो बहुत नीचे है। लेकिन अब आप देखिए कि ये ब्रिज को, रेलवे के ब्रिज को, जो अमूमी तौर पर बहुत ऊंचा होता है, उसको क्रॉस कर रहा है पानी ऊपर से, मतलब कि उस तक पहुंच गया पानी। इसी तरीके से ये चनाब का पानी है, इसी तरीके से रावी का जो पानी है वो गालिबन फैसलाबाद और उकाड़ा के दरमियान उसने राब्ता तोड़ दिया हुआ है, वो भी पुल के ऊपर से गुजर रहा है। वहाँ पर भी अब मामलात, ये पुरानी वीडियो है थोड़ी सी जो पुल के ऊपर से गुजरने की, अब वहाँ पर मामलात इससे भी ज़्यादा कशीदा है। तो एक तरफ ये है, लेकिन दूसरी तरफ जो टिकटॉकर है वो सिर्फ मरियम साहबा टिकटॉक्स नहीं बना रही, बल्कि ये तस्वीर देखिए, ये मरियम साहबा के लिए ब्रांड न्यू चेयर जो है, एक कुर्सी है, वो लेके जाई जा रही है, क्योंकि वो किसी पुरानी कुर्सी पे तो नहीं बैठेंगी ना। और ये कुर्सी ऑल द वे जहाँ पर उन्होंने सैलाब ज़दगान को मिलना है या एक उन्होंने अपनी टिकटॉक बनानी है, वहाँ पर ये कुर्सी रखी जाएगी जिसके ऊपर वो बैठेंगी, क्योंकि किसी ऐसी कुर्सी पर वो नहीं बैठ सकती जिस पर और लोग बैठे हों, वो उनकी शान के खिलाफ है। तो एक तरफ ये है, लेकिन उनको देखा देखी उनकी पूरी टीम में भी अब ये टिकटॉक वाला काम वही आ गया। आपने देखा ब्यूरोक्रेसी भी यही कर रही है। और अब ये नौशीन इफ्तिखार, जी हाँ, ये सियालकोट के इलाके से MNA हैं, और नौशीन इफ्तिखार साहबा जो है, इनके अब हालात आप खुद चेक कर लीजिए कि ये एक ही शख्स को, एक ही बाबा जी को ये गालिबन 6 से 7 दफ़ा या 3 से 4 दफ़ा कम से कम बचा सकी हैं। ये ज़रा वीडियो देखिए, इसमें आपको नज़र आएगा कि ये पहले पानी में चल रही हैं। शुक्र करें ये पानी के ऊपर नहीं चल रही, क्योंकि ये भी कर सकती हैं, करामात हैं इनकी, ये पानी के ऊपर भी चल के दिखा सकते हैं। पानी के अंदर चल रही हैं, फिर कश्ती में बैठी हैं, खुद खातून है। भला आप मेंबर नेशनल असम्बली हैं, आपका क्या काम है मुझे बताइए कि आप कश्ती के अंदर बैठ के आगे तक जा रही हैं। मैं ये नहीं, आप रेस्क्यू की तो कोई ट्रेंड आप वर्कर नहीं, लेकिन सिर्फ अपनी, क्योंकि टिकटॉक बनानी थी, आपने जो काम करना है, आप कोई इमदाद कीजिए, को कैंप्स लगवाइए, आप खुश्की के ऊपर काम कीजिए। अब मुझे ये बताइए, खुश्की के जानवरों को, मैं आपको जानवर नहीं कह रहा, लेकिन बताने के लिए, खुश्की पे रहना चाहिए, पानी के जानवरों को पानी में रहना चाहिए। तो आप ये पानी के अंदर जो जाके टाइम ज़ाया कर रही हैं, वो रेस्क्यू वाले कर लेंगे। आप खुश्की पर उनके लिए इंतजाम कीजिए जो आप करवा सकती हैं, लेकिन क्योंकि टिकटॉक चाहिए थी। अब ज़रा आपने देखना है ये बाबा जी, ज़रा गौर कीजिए, पूरे डीप पानी के अंदर बाबा जी ऐसे करके बैठे हुए हैं। अब कोई पूछे कि कोई बंदा पानी के अंदर क्या हुक्का पका के बैठे हुए हैं, ये मतलब इस तरीके से बाबा जी क्यों बैठेंगे, ये जो बुजुर्ग बैठे हुए हैं। और अब आपने गौर करनी है कि उनका ऊपर वाला हिस्सा सारा खुश्क है,
उस पर पानी का कतरा नहीं लगा हुआ। अगर कोई शख्स भी इतने डीप पानी में पता नहीं कब से फंसा होगा, तो ये तो मुमकिन नहीं है ना कि ऊपर वाला जिस्म सारा खुश्क होगा और उनकी जो पग है उस पर भी पानी का एक कतरा नहीं होगा। और यही वो बुजुर्ग हैं जिन्हें 2-3 दफ़ा ये बचा चुकी हैं डिफरेंट वीडियोज़ के अंदर, ये एक ही इन्हें मिले हैं। आप कम से कम करैक्टर ही और ऐड कर लें। जब तनकीद हुई तो कहा नहीं, एक दफ़ा उनके घर से उनको बचाया था, फिर एक दफ़ा उनकी ज़मीन से उन्हें बचाया था। मतलब ये कौन लोग हैं? तो ये पढ़े लिखे नहीं है। खैर, ये नौशीन इफ्तिखार साहबा भी खासी माशाल्लाह बाजी के नक्शे कदम पर चलती हैं, खासा दबा के ये भी इस तरह का काम कार्रवाइयाँ डालती हैं। 2 नंबरी ये जो मीडिया के ऊपर टिकटॉक्स वगैरह की है, ये भी वो सौदा बेचने की भरपूर कोशिश करती हैं, लेकिन आज पकड़ी गई हैं। जैसे मैंने आपको बताया कि वो पानी के अंदर जैसे चिल्ला काट रहे हों वहाँ पर बैठे, और उनके ऊपर एक कतरा भी पानी का नहीं लगा हुआ। दूसरी तरफ ये डीसी साहबा हैं किसी ज़िले की, ये पहुँची हुई हैं और इन्हें भी ज़ाहिर है टिकटॉक बनानी थी। मैंने कहा ना कि सियासतदान क्या, ब्यूरोक्रेट भी यही कर रहे हैं। आप ज़रा इनकी चप्पल देखिए, जब ये घर से निकली होंगी ज़ाहिर है इन्हें पता होगा ये सैलाब के इलाके में जा रही हैं। सैलाब के इलाके में अब ये वाली चप्पल तो नहीं चलेगी, ये तो घर के अंदर ही पहनी जा सकती थी, बाहर तो नहीं चलेगी। तो इस चप्पल के साथ इन्हें भी पता था कि मैंने सिर्फ किसी खुश जगह पर खड़े होकर अब मैं ये नहीं कह रहा ये पानी में चली जाए, इनका भी पानी में कोई काम नहीं, लेकिन ज़ाहिर है सैलाब इलाके के अंदर गारा भी होता है, उसके अंदर आपको ऊपर ऊंची नीची को बंद होंगे, ऊपर नीचे जाना पड़ेगा, डिफरेंट जगहों के ऊपर जाना पड़ेगा, कीचड़ होगा, जो कैंप होंगे वहाँ पर। तो ये भी चप्पल पहन के आई हैं और इनकी चप्पल साफ़ सुथरी है। इसका मतलब है घर से आई हैं एयर कंडीशन गाड़ी में, यहाँ टिकटॉक बनी है और इसके बाद सीधी वापस घर जाएंगी। मतलब बाजी ने पूरे का पूरा जो जहान है वही टिकटॉक पे लगा दिया। यही नहीं, ये मुस्लिम लीग नून के साबिक MNA हैं असदुर रहमान रमदे, ये सैलाब मुतासरीन को नंगी गालियाँ दे रहे हैं और ब्लैकमेल कर रहे हैं। ब्लैकमेल मीन थ्रेटन कर रहे हैं सैलाबजदगान को, क्योंकि वो अपना हक मांग रहे हैं। वो कह रहे हैं हमें चारा नहीं मिला, हमें चीज़ें नहीं मिली, तो उन्हें हैरासमेंट करने के लिए ये सब कुछ किया जा रहा है। मकसद एक ही है कि बस टिकटॉक्स बने और लोगों को अपनी आनियाँ जानियाँ दिखाएं। अच्छा जी, इससे पहले की इजाज़त लें, एक ऐलान करना था कि नॉर्वे में इस वक्त इलेक्शन हो रहे हैं। आपको पता है कि नॉर्वे की एक पार्टी जिसके जो हेड हैं मिस्टर गायर, उन्होंने इमरान खान साहब के लिए भी आवाज़ उठा रखी है। तो नॉर्वे में रहने वाले पाकिस्तानियों से मेरी गुजारिश होगी कि आपको अगर लगता है कि इंसानी हकूक़ के लिए मिस्टर गायर अच्छा काम कर रहे हैं तो उन्हें वोट कीजिए। अगर आपको लगता है कि कोई और उनसे भी अच्छा काम कर सकता है तो उसको वोट कीजिए। वोट ज़रूर कीजिए। हमारे पाकिस्तानियों को आदत है कि बाहर निकल कर हम वोट नहीं डालते। वोट ज़रूर कीजिए। और ज़ाहिर है मैंने तो मिस्टर गायर के साथ काम किया है, मैं जानता हूँ कि वो पाकिस्तान के लिए और पूरी दुनिया में इंसानी हकूक़ के लिए वो आवाज़ उठाना चाहते हैं। मैं ज़ाहिर है नॉर्वे की पॉलिटिक्स को उतना डीपली अंडरस्टैंड नहीं करता, वहाँ के रहने वाले लोग ज़्यादा करते हैं। तो मेरी आपसे गुजारिश होगी नॉर्वे में रहने वाले लोगों की कि जिसको भी वोट करें उससे ये ज़रूर तय करें कि वो पाकिस्तान समेत बाकी पूरी दुनिया में जो इंसानी हकूक़ पर जो मज़ालम हो रहे हैं या इंसानी हकूक़ की तबाही हो रही है उसके ऊपर वो मौसर आवाज़ उठाएंगे। और जो भी आपके ख्याल में सबसे मौसर आवाज़ उठाएगा उसको वोट ज़रूर डालें। लेकिन सबसे अहम बात यह है कि वोट ज़रूर डालिए। मुझे यहाँ से इजाज़त दीजिए। अल्लाह आपका हामी और नासिर हो। पाकिस्तान जिंदाबाद।